हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए एक सिंपल सा शॉर्ट अनबॉक्सिंग वीडियो लाया हूँ गोरिल्ला ट्राइपॉड का। ये पैकेज मुझे एक सिंपल कार्डबोर्ड बॉक्स में मिला, कोई ब्रांडिंग नहीं थी। ब्रांड टाइगॉट है, मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया है। उसके अंदर सेलोफिन रैप्ड 2 आइटम निकले, एक मेन गोरिल्ला ट्राइपॉड यूनिट, साथ में मोबाइल अटैचमेंट। एक्सपेक्टेड है ये कैमरे के साथ भी काम करेगा और मोबाइल अटैचमेंट के हेल्प से आप मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल आपका हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों चीज़ों में काम करेगा। ये कार्ड रिसीव हुआ फॉर सम कैशबैक, अभी पता नहीं किस लिए है। सो ये एक सिंपल सा अनबॉक्सिंग था, रिव्यू नहीं है। प्लीज़ स्टे इनसाइड, स्टे सेफ, सब्सक्राइबर्स, बाय बाय।